खांसी को हल्के में लेने की गलती मत करना, क्योंकि यही खांसी आगे चलकर छाती की सबसे बड़ी दुश्मन बन सकती है। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं मैकबेरी कॉफ सिरप के बारे में। ये एक ऐसा कॉफ सिरप है जिसे लोग आम खांसी की दवा समझकर लेते हैं, लेकिन इसके कुछ ऐसे गुप्त उपयोग भी हैं जिनके बारे में बहुत कम लोग जानते हैं। अगर आपको लगातार सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी, गले में जलन या सीने में भारीपन महसूस हो रहा है, तो ये शरीर का साफ संकेत है। मैकबेरी कॉफ गले की अंदरूनी परत को शांत करता है और खांसी के रिफ्लेक्स को कंट्रोल करता है। इसी वजह से ये रात में होने वाली तेज खांसी में भी राहत देता है और मरीज को चैन की नींद लेने में मदद करता है। ये इसका एक ऐसा उपयोग है जो अक्सर बताया नहीं जाता। एक और छुपा हुआ फायदा ये है कि सर्दी जुकाम के बाद जो पोस्ट वायरल कॉफ कई हफ्तों तक बनी रहती है, उसमें भी ये सिरप गले की इरिटेशन को कम करके खांसी की फ्रीक्वेंसी घटाने में मदद करता है। बहुत से लोग बार बार एंटीबायोटिक लेते रहते हैं, जबकि ऐसे मामलों में सही मात्रा में ये सिरप काफ़ी राहत दे सकता है। कुछ लोगों को एसिडिटी या गैस की वजह से रात में खांसी शुरू हो जाती है, खासकर लेटते ही। ऐसे मामलों में मैकबेरी कॉफ खांसी को टेम्परेरली कंट्रोल करके गले को आराम देता है, जिससे बार बार खांसने की परेशानी कम हो जाती है। हालांकि यहाँ ये समझना जरूरी है कि ये कारण का इलाज नहीं, सिर्फ लक्षणों में राहत देता है। एक और गुप्त उपयोग ये है कि धूल, धुएं या ठंडी हवा के संपर्क में आने से जो एलर्जिक इरिटेशन कॉफ होती है, उसमें ये सिरप गले को सूद करके तुरंत आराम देता है। इसी वजह से कुछ डॉक्टर इसे एलर्जी प्रोन लोगों में शॉर्ट टर्म के लिए इस्तेमाल करवाते हैं। लेकिन दोस्तों, सबसे ज़रूरी चेतावनी यही है कि ये दवा हर खांसी का परमानेंट इलाज नहीं है। अगर खांसी 3 दिन से ज़्यादा रहे, रात में बहुत बढ़ जाए, खून आने लगे, बुखार या सांस लेने में दिक्कत हो, तो सिर्फ सिरप पीते रहना खतरनाक हो सकता है। ऐसे में डॉक्टर से जांच कराना बहुत ज़रूरी है। इस सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट भी हो सकते हैं, जैसे नींद आना, चक्कर लगना या मुंह सूखना। इसलिए वाहन चलाने वालों, बच्चों और बुजुर्गों को इसे सावधानी से लेना चाहिए। गलत तरीके से या लंबे समय तक इस्तेमाल करने पर ये खांसी को दबा देता है, लेकिन बीमारी अंदर ही अंदर बढ़ती रहती है। इसलिए दवा को हल्के में मत लीजिए। सही खांसी में, सही मात्रा में और सही समय पर लिया गया मैकबेरी कॉफ सिरप राहत दे सकता है, लेकिन गलत इस्तेमाल आपकी छोटी सी खांसी को बड़ी बीमारी में बदल सकता है। अगर आपको ये जानकारी काम की लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और ऐसी ही गुप्त लेकिन ज़रूरी मेडिकल जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि सही जानकारी ही सबसे बड़ी दवा है।